नंबर 5, चमगादड़ 1 घंटे में 1000 कीड़े खा सकता है। नंबर 4, मोनार्क बटरफ्लाई के पास 1200 आंखें होती है। नंबर 3, समुद्र में रहने वाले केकड़े का दिल उनके दिमाग में होता है। नंबर 2, मगरमच्छ पानी में ज्यादा नीचे जाने के लिए पत्थर निगल जाता है, जिससे उसका वजन बढ़ जाता है और वो ज्यादा गहराई में जा सकता है। नंबर 1 को जानने से पहले अगर आप एक इंसान हो, कोई गंदा मेला जानवर नहीं, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो कि एक इंसान है, कोई गंदा मेला जानवर नहीं। नंबर 1, एक बड़ा हाथी अपने सूंड से 5 से 6 लीटर तक पानी भर सकता है।